इस वीडियो में गाइस हम बताने वाले हैं जब हम एक्स रिकॉर्डर से वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो हमें इंटरनल साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो बेसिकली आपके सामने रहा एक्स रिकॉर्डर जिससे हम वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन हमारी इंटरनल साउंड की जो दिक्कत है वो आती है, कभी कभार रिकॉर्ड नहीं होती या फिर कभी कभार अदर केस में कुछ अदर प्रॉब्लम होते हैं। तो इस वीडियो में आपके सभी सॉल्यूशन आपको एक वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को एंड तक देखें एंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो बेसिकली यहाँ पर हमारा जो है एक्स रिकॉर्डर को आपको ओपन करके कर लेना है। यहाँ पर उसके बाद हमें सेटिंग वाला जो सेक्शन है, सेटिंग वाला नीचे जो आपको ऑप्शन दिया जाता है उसके ऊपर क्लिक कर लेना है, ठीक है ना। सेटिंग में हम आ जाते हैं। अब सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर सबसे बेहतर ऑप्शन हमें जो है ऑडियो के लिए एक दिया गया है, इंडिपेंडेंटली ऑप्शन है ऑडियो सेटिंग। तो यहाँ से ही सब कुछ हमें कर लेना है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे हम तो यहाँ पर आपको 3 से 4 ऑप्शन देखने को मिलते हैं। बेसिकली 4 ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें सबसे पहला वाला ऑप्शन यहाँ पर म्यूट का है, जिससे कि आपकी जो है वॉइस वगैरह रिकॉर्ड नहीं होगी। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर हमें माइक्रोफोन का दिया जाता है, यानी कि ये इंटरनल ऑडियो का तरह से काम करता है, ठीक है ना। मतलब मैं अब जैसे बोल रहा हूँ वो माइक्रोफोन के ज़रिए रिकॉर्ड होता है, माइक्रोफोन उसे रिकॉर्ड कर लेता है। यहाँ पर है इंटरनल ऑडियो। अब इंटरनल ऑडियो क्या होता है उसे पहले समझते हैं। बेसिकली मान लीजिए अगर आप कोई गेम्स वगैरह खेलते हैं, BGMI या फिर फ्री फायर जो भी गेम खेलते हैं या फिर अदर रेसिंग गेम्स, तो उस गेम में जो वॉइस मतलब आवाज़ आती है, आप बोल रहे हो वो वॉइस नहीं, जो गेम की आवाज़ है वो जिस तरह से आती है वो उसमें इंटरनल ऑडियो में रिकॉर्ड होती है। अगर आप इसे इंटरनल ऑडियो पर सिलेक्ट करते हैं तो अब आप बाहर से जो भी बोलेंगे वो उसमें गेम में रिकॉर्ड नहीं होगा। उसमें रिकॉर्ड होगा सिर्फ जो गेम में चल रहा है वही म्यूज़िक, वही आवाज़ जो है इंटरनल ऑडियो के तौर पर उसमें रिकॉर्ड होगी। इंटरनल ऑडियो का मतलब यही होता है कि जो इंटरनल मतलब आपके डिवाइस से आवाज़ आ रही है, बस उतनी ही। अगर आप मेरी तरह इस तरह से बाहर से वॉइस ओवर करोगे तो उस केस में आपकी जो है आवाज़ वहाँ पर रिकॉर्ड नहीं होगी। एंड यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिया जाता है, अगर आप वॉइस ओवर भी करना चाहते हैं, अगर आप गेमिंग का जो है आवाज़ भी रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो उस केस में आपको एक और ऑप्शन है जिसमें इंटरनल एंड माइक्रोफोन है। तो इस केस में आप कर सकते हैं इंटरनल, यानी गेम में जो रेसिंग वगैरह जो आवाज़ आती है गाड़ी की, या फिर फ्री फायर में जब आप फायर करते हो तो उसकी आवाज़ भी रिकॉर्ड होगी। एंड अब मैं जैसे बोल रहा हूँ इस तरह से मतलब बाहर की आवाज़ भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इंटरनल ऑडियो अगर आप चाहते हैं सिर्फ गेम की आवाज़ रिकॉर्ड करना तो इसे इंटरनल पर करेंगे। एंड यहाँ पर दूसरा ऑप्शन भी आपको दिया जाता है। आई होप समझ गए होंगे आप। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर